ये सर केली गाड़ी है, ये सर ब्रिड्ज गाड़ी है जिसका हम एसी का काम कर रहे हैं। ठीक है, ये देखें कंप्रेसर खोल रहा है, पहले कंप्रेसर खोला था वो वाश हो रहा है। हाँ जी, कितने पैसे मांगे जी? पैसे तो मांगे मैं कितने दिया लगे आके ले ब्रैकेट रे एक ही ब्रैकेट लगती भी ड्यूड की कंप्रेसर ड्यूड का ड्यूड का कंप्रेसर लगे है लगे जल्दी डाल दे यार। थोड़ा जूम कर। ये देखिए ये साथ ड्यूड का कंप्रेसर लग गया है। ठीक है, पहले इसको जेनवन लगा हुआ था, अब हमने ड्यूड वाला लगा दिया। देख सकते हैं आप, ये ड्यूड वाला कंप्रेसर और ब्रैकेट थी। इसका जो जेनवन कंप्रेसर वो चलता नहीं होता। ये देखें सर, ये हमारा बकरों वाला है।
टायर नहीं हुआ हैं हेलो नहीं, कंप्रेसर लगाने के लिए इसको इधर लेदर ले लगानी पड़ती है। ये देखो हमने ले भी लगाई है, ये देख सकते हैं गोल्ड टायर हम टायर कर रहे हैं। लागे ना हाँ, ठीक है, तोड़ना है काम में चलता लाएंगे। हमने इसकी लीकेज चेक की है, ये देख सकते हैं। ये देखें सर, इसको हमने प्रेशर दिया हुआ है, देख सकते हैं 300 प्रेशर दिया हुआ। हम चेक कर रहे हैं कहीं लीकेज तो नहीं। ठीक है, चेक करने के बाद हम इसमें गैस डालेंगे। ठीक है, उसके बाद आपको इंशाल्लाह एसी ऑन हो जाएगा, ओके हो जाएगा। देखिए सर, अब हम गैस डालने लगे हैं। ठंडा हो गया ना बंद करी हो गया सही ना बंद कर दे सही नहीं दल लाल तरह चलता भी है दोनों तो गिर गए दारा ये देख सकते हैं गैस हमने डाल दिया सारे, गाड़ी ओके हो गई है, एसी ऑन हो गया है। ठीक है, ये देख सकते हैं एसी ऑन हो गया सर इसका। ठीक है, देख सकते हैं।